गुड मॉर्निंग माय डियर फ्रेंड कहता था ये मेरा बस की नहीं थी, मेरा दिल भी नादान था, मान था सर, लेकिन नेटवर्क मार्केटिंग की बदौलत से मैंने एक नया खिलौना लाके खड़ा कर दिया। इसको दिखाएंगे और इसकी जलाएंगे। भैया यार जितने मिला मार्केटिंग करो सबसे सॉरी भाई साहब, हमका नहीं पता रहा इनके दोनों पावर यार, लेकिन ये दोनों भाई ये हेलीकॉप्टर सारे खरीद ली यार, हमका जबरदस्ती लाए दिखावे के लिए। अच्छा तो भैया जितना मारा पीटा इनका दोनों का यार नहीं पता रहा भाई, माफी वही के लिए। और यार लेकिन हेलीकॉप्टर देखा हम भाई एक बार जरूर दिखाओ हो एक अब दिखाएंगे दिखाएंगे। यस यस माय डियर फुफ्फा जी, न्यूज आपने भी देख ली क्या? माय गॉड ये मीडिया वाले भी बहुत फनी है, मैं कुछ प्राइवेट रख ही नहीं पा रहा हूँ। चलो ठीक है बात करते हैं, यहाँ भी बहुत मीडिया आ गई है। फोन कटा हुआ जल्दी दिखाओ यार हेलीकॉप्टर, अभी हम नहीं देखेगा वो। दिल थाम के देखना कहीं तुझे हार्ट अटैक ना आ जाए।